हेलो फ्रेंड्स, द फॉर्मर थिंग्स यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखने जा रहे हैं ब्रोजेडेक्स कफ सिरप, जो कि एक्सपेक्टोरेंट कैटेगरी का ड्रग होता है। एक्सपेक्टोरेंट अर्थात यह जो है गीली खांसी में दिया जाता है। बलगम को पतला करके खांसी में आराम दिलाता है। इसका मेन कंपोजिशन जो है ट्रबोटोलाइन सल्फेट, ब्रोमैक्सिन HCl, गुआफेसिनिन एंड मेंथॉल जो होता है। इसका इच 5 ml कंटेंट ट्रबोटोलाइन सल्फेट 1.2 mg, प्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 4 mg, गुआनफेसिनिन 50 mg, मेंथॉल 2.5 mg। मेंथॉल जो है गले को ठंडक दिलाता है, इसके लिए यूज़ किया जाता है। अब देखते हैं इसके डोज के बारे में। इसका डोज जो है एज़ पर डॉक्टर के अनुसार लेना चाहिए, और इस दवाई को लेने के लिए रजिस्टर्ड डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन का होना अनिवार्य है, तभी आप इस दवा को खरीद सकते हैं। और अभी बात करेंगे इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इस दवाई के यूज़ से साइड इफ़ेक्ट मेनली जो होते हैं अपच, सर दर्द, मिचली आना, इस प्रकार के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जो कि दवाई कंटिन्यू रखने से ये ठीक हो सकते हैं। इसका MRP जो है 129.75 रुपये है। और यदि आपको यह वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।